अगली खबर है मऊ जिले से, जहां जनपद मऊ के थाना सराय लखनशी थाना में समाधान दिवस मनाया गया। जहां खबर है उत्तर प्रदेश के जनपद मऊ में आज 8 अक्टूबर 2022 को थाना सराय लखनसी में समाधान दिवस मनाया गया, जिसमें कुल 4 फरियादी से आए हुए थे, जिसमें सबका प्रार्थना पत्र देकर और उसका निस्तारण जल्द से जल्द किया जाएगा। देखिए मऊ से दीवान चंद गौतम की रिपोर्ट। आ गए हैं अभी और तीनों को नोट कर लिया गया और कार्रवाई जो है शुरू करा दी गई है। सर क्या है, स्थाना दिवस है? हाँ, थाना दिवस।